आगे जाएगी रोड। हाँ हाँ, यहाँ तक अब धीरे धीरे यहाँ बाइक से आ रखी है गुजरात से घूमने के लिए। बनी रही है। जैसे जैसे सर्वे होता है, गाड़ी जैसे लोड जैसे कर रहे वो हैं होते भैया। जाता है, धीरे धीरे आगे बढ़ते जाती है। ये देखो बाइक खड़ी है बुलेट, सामने दिख रही है। ये आ रखे दो लोग। चलो बाबा चलो। भाई साहब ठीक है भाई साहब। लोग गुजरात से आ रखे हैं। आज गाड़ी लोड करने में चाल लेबर है हमारे। वीडियो बना के आगे। मैं तो डेरा मुँह डालूंगा नहीं, एक भी वीडियो नहीं डालूंगा। ये डाला वीडियो, गाड़ी वीडियो ये डाला, मैं तो डालता नहीं कभी भी। ना ना वो भी ना मानवेंद्र में क्यों डालना है? कहाँ लाए हम मर्दवा? चक्कर ये है ना, हमें डालना भी नहीं आता है। ये छोटा रानी बच्चे कहाँ हैं? सब लखनऊ।